कैरी भाई, हाँ जी, ये पीछे जो जाने पहचाने चेहरे दिखाई दे रहे हैं, मेरे को तो कोई पहचान में नहीं आ रहा। हार में तारे आए इसको तो मैं बिल्कुल नहीं जानता। क्या बात करते हो? कौन है ये? कौन है ये आदमी? गौर से देखिए। कौन है ये? तो शक्ल नहीं दिखाता था अपनी। ये अच्छू भाई बैठे इधर। कौन अच्छी भाई? 3, 2, 1। यार ये तो तुम्हारा फॉल्ट है, इसमें तो तुम्हें जीत जाना चाहिए था ना। क्यों नहीं जीत पा रहे? बोलना आप। कह रहे सॉफ्टवेयर नहीं है भाई साइड में देखने के लिए।